एक वीडियो में हम बोला था एम का सीपीयू की कंप्लेंट बहुत आता है। ये एम पोको S3 Pro है, इसमें है ना सीपीयू की कंप्लेंट था। ये इमीडिएटली डेड हो गया था। इसमें दूसरा प्रॉब्लम भी आता है, रिस्टार्टिंग प्रॉब्लम, नेटवर्क की प्रॉब्लम, वाईफाई और ब्लूटूथ नहीं होता है, ऐसे बहुत प्रॉब्लम आता है। और फ्रंट कैमरा चलता है, पीछे की कैमरा नहीं चले, ऐसा प्रॉब्लम भी आता है इसमें। ये पूरा प्रॉब्लम मेन ऐसी है ना, ये सीपीयू की प्रॉब्लम होता है और रिपेयर करके सही कर सकता है। ऐसे आपका डिवाइस में है ना कुछ भी एडवांस लेवल रिपेयरिंग है तो हमारा कॉन्टैक्ट कर सकता है मिलाज पे।